यह बोम्सलैग सांप जिसके अंदर हीमोटॉक्सिक होता है, यानी अगर ये किसी इंसान को काट लेता है तो उसके सभी छेदों से खून निकलने लगेगा। लेकिन इसका भी इलाज इस ग्रे हेडेड बूश श्रिंक ने कर रखा है। इस पक्षी की आवाज तो खतरनाक है, साथ में कारनामे और भी खतरनाक है। ये अपने छोटे शिकार को मारने के लिए इन्हें कांटों में फंसा के चीर देती है। और अगर बोम्सलैग जैसे छोटे सांप इसके अंडे खाने आते हैं तो अपनी पैनी चोंचों से इनकी आंखें फोड़ देती है और फिर अंधा होने के बाद इन्हें बख्शती नहीं है, बल्कि चोंच मार मार के मार डालती है और फिर खा जाती है। अगर थोड़ा बच जाता है तो डिनर के लिए कांटों में फंसा देती है।